अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद जुनैद तसाने पे सारा यूट्यूब चैनल साइड लाकर उम्मीद करना सारे दोस्त खैर खैरियत और से अल्लाह ताला तो को हमेशा खुश रखे। अगर हाल ही तक तो चैनल को सब्सक्राइब करने की तो ज़रूर करेंगे क्योंकि व्यूअर्स जी मैं को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो नाले व्यूअर्स जी आज व्लॉग बड़ा ही मज़ेदार है। तो सबसे पहले व्यूअर्स जी ये चेक करें जरा था को अपने फार्म दे छत दे काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार है। ये वो फाइनली आ गई ये छत उन्होंने तो गार्डर भी पा रही थन थोड़े बहुत ही रात का यान विवर रात को नेपाली तन गार्डर काफ़ी सारे गार्डर हैं। ए चेक करो तो नाले बैग गार्डर भी पैन थे तो नाले हाली तक मशीन भी थी खड़ी है और इंशाल्लाह सूरज निकल आए तो थोड़ी देर तक वो आवे थे वाला आके उन्हें अपना काम शुरू कर दे तो नाले विवर जी असा वाले था अपना काम सब तो पहले शुरू करने इधर गार्डर ने तो सने पे दीवारा कानी इतना दीवारा लाने ना था तो उनके बाद अल्लाह असा अपने उत्ते दूजा फार्म शुरू करे सो ए बेवर्दी चेक करो सारे गार्डर पे पैन तो जुल्ला हूँ तो कुडे गए जुलता मशीन भी कहना ये बेवर्दी है छोटी जी ए बेवर्दी चेक करो ये क्रेन काफी ज्यादा वड्डी है लेकिन इतनी ज्यादा छोटी भी कहनी। तो जी सारी सब्जी भी चेक करो ये माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा वड्डी थी ये देखो गाजर भी निकल आना जमीन दे विच चेक करो प्याज भी ते नाले चुकंदरी भी तो नाले भी जी जमीन दे जरी तो को पहले भी मैं आखे इंदे विच असां राड़ी तन गाजर ते धनिया ओ सॉरी आलू ते धनिया आलू आली तक था कहानी 3 तो 4 नहीं थी गाना थारा आया नहीं था ए वर्दी चेक करो कहीं शायद बीज है वो भी जमदा पे चेक करें विवर्ती ये है हमारी मसनई मम्मा जी इधर देखें ये विवर्ती जितनी देर हम यहाँ पे रहेंगे उतनी देर ये हमारी मम्मा होगी और हमारे लिए सुबह सुबह उठ कर नाश्ता भी बनाती है और रात को खाना भी ऐसे चाचू। तो ये विवर जी हमारी मम्मा ने 2 बच्चे लिए हैं कहीं से अल्हम्दुलिल्लाह आज मुझे सारी कटेज गई है बाहर चेक करो खैर मुबारक जी। आज का हमारा काम है जो हमने किया है ये भी है और पीछे भी मेरा एक दीवार है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये विवर जी हमारी मशीन है चेक करें कितने ज़्यादा इसकी ऊंचाई है और ये हमारे काशी भाई खड़े हैं यहाँ पे। तो विवर जी चेक करो सुबह दिन काफ़ी सारे गार्डर आगे इन्हें नवे ट्राले भी आए ना गार्डर चाह के। तो विवर जी ये वो दीवार है जरिए असा लाइए ये साढ़े अम्मी जी भी खड़े हैं। अस्सलामुअलैकुम भाईजान। वालेकुम सलाम भाईजान क्या हाल है तुम्हारे? ठीक अल्लाह का शुक्र तुसा सुनाओ? शुक्र है अल्लाह पाक दा ठीक भाईजान तुसा सुने तो अपना असा भी ठीक है। तो भाईजान नाले ये दसो जो छातन पवदे पे ये तारे फार्म दी तो को खुशी है या दुख है? हाँ को बहुत खुशी है क्योंकि सारी चाल कहनी ऐसा काम जो करने ना ठीक है सारी छत पा गई थी सारे किते बहुत आसान फार्म बन गई थी माशाल्लाह बड़ा देखो माशाल्लाह। हाँ सारे उस्ताद बैठे अम्मी जी नाश्ता ही पकें दिए हर काम करें दिए इन्हें को चलाने विवर जी जो हमने अपने उस फार्म पे मुंजी लगाई थी वो भी आज हमने कटवा दी है। तो विवर जी सारे पीर साहब अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम क्या हाल है? तो ठीक है तो चाचू ये मशीन जो है खड़ी है ये मशीन के बारे तो कुछ आखना चाहते हो? विवर जी पीर साहब शर्मा गए कैमरे के नहीं तो नाले विवर जी ये चेक करें ये हमने दीवार के ऊपर पौड़ी भी मार्क की है सीढ़ी इंशाल्लाह बहुत जल्द ये भी हम बनाएंगे।
चलो ठीक है व्यूअर्स, आज की वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं नई वीडियो, चैनल को लाइक सब्सक्राइब तो शेयर करना ना भुलाएं। अल्लाह हाफिज़।